हेलो गाइस, स्वागत है तुम सबका गेमिंग न्यूज सीरीज के और एक ब्रांड न्यू वीडियो में। हमारा पहला न्यूज निकल के आ रहा है SA12 की तरफ से, जहाँ पे हमें थग और मोटल देखने को मिला है मोबिस अवार्ड में, जहाँ पे SA12 ग्लोबल इंपैक्ट और मोबाइल गेमिंग अवार्ड का खिताब जीतते हुए चलते ऑफिशियली SA12 की तरफ से हमें एक पोस्ट देखने को मिला। कॉमेंट सेक्शन में मोटल बोलते कि ये सब पॉसिबल नहीं होता अगर तुम लोगों का सपोर्ट नहीं रहता तो, एंड आपको पता होगा कि गोल्डी भाई जा नहीं पाए थे। सो यहाँ पे गोल्डी भाई बोलते हैं, मिस द मोमेंट बट सो लिविंग इट लार्ज हेयर इन इंडिया प्राउड ऑफ सीड। और SA12 में किसी को भी ये पता नहीं था कि उनको अवार्ड मिलने वाली है, तो जब ये अवार्ड मिला सीड के तरफ से और बाकी सबके तरफ से एक रिएक्शन देखने को मिला। सोल ई-स्पोर्ट्स formed by two friends in 2020, ये क्या आया? Shared a vision and sought to change the course of gaming, esports and lifestyle culture in India. Soul Esports is one of the most influential organizations on the planet. Soul Esports has become synonymous with its impressive tournament displays and incredibly engaging content. Even winning the Esports Award for Best Content Group of the Year in 2022. Animesh, Thug Agrawal, Mortal, and everyone associated with Soul Esports have created something to be proud of, generating an impact the world will feel for many years to come. क्या बात है? Soul Esports. Soul has ignited a region, क्या बात है? Mobile gamers in India and reaching over 2 billion views across their creator network. Hello everyone. I mean, like, I don't know where to start. I have so many friends sitting right here whom I've known for the last 7 years. I would say me, a guy from a small town in India trying to do something in mobile esports so passionately. And I don't know why I'm here. I don't know how I made it, how we made it, how my entire team sitting back in India watching us, my entire audience, our entire audience sitting and watching us at 5:30 a.m. I guess right now. I don't know how we made it, but I'm out of words, but thank you so much. I think it means a lot, and we'll do our best to continue putting India on the map and continue embracing mobile esports and taking it to the top and just taking heads on with all other platforms that exist around the world. Thank you so much. I would like to thank everyone who's sitting back in India who has always supported us and the entire team. Hello everyone, thank you so much. And everyone who is here, we flew all the way back from India just for this. This is huge. I mean, being here at Mobis was something which we were looking at. It really feels surreal right now. Thank you so much, everyone. One last thing to say on the live stream. We have our partner, Goldie, missing here. And I was supposed to get something for him, which I could not. So this is a surprise I'm getting for you. I know you're watching this. We got something way better for you. Thank you so much, everyone, once again. इनको भी पता नहीं था। देखो, थक भाई का मैसेज आया ग्रुप में, बोल रहे कि मैं खाना लेने जा रहा था, नो क्लू, मुझे बोला 2 मिनट बैठो उसके बाद जाना। गाइस, अभी तक तुमको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को कर देना लाइक, अगर नए हो इस चैनल में तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, और साथ ही साथ जितने भी सोल फैन हो सोल के इस बढ़िया अचीवमेंट के लिए हमारे चैट में कर देना रॉकेट को स्पैम, ताकि मेरे को भी पता लग जाए कितने व्यूअर है जो सोल के फैन है। तो VGS का जो रजिस्ट्रेशन है बहुत ही जल्दी हमको स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेगा, एंड लीक ये निकल के आ रही है कि 24 जुलाई से हमको ये रजिस्ट्रेशन देखने को मिल सकता है। बाकी इसके अलावा भी अगर जिसे के स्लॉट के बारे में बात किया जाए इंडिया को लेकर, तो यहाँ पे हमको 2 लीग स्लॉट खाली देखने को मिल रहा है और एक स्लॉट जो फाइनल में मिलेगा। तो इन तीनों स्लॉट में से कोई भी एक स्लॉट में हमको शायद से इनवाइट मिल सकता है। जिस भी स्लॉट में इनवाइट मिले वो तो इंडिया के लिए अच्छा ही होगा। तो हमारा अगला जो न्यूज निकल कर आ रहा है वो है मायावी से। तो माया भी यहाँ पे रिएक्ट करते हुए गॉड लाइक के जोनाथन है उसकी परफॉर्मेंस को लेकर, और उसने क्या कुछ बोला वो तुम लोग देख लो। आज गॉड लाइक फिर भी अच्छा खेला है ना, आज क्वालिफाई भी हुए, मैचेस भी अच्छे गए, गलतियां भी कम हुई हैं, सो मुझे ठीक लगा, आज मजा आया। कमेंट ऑन गॉड लाइक अच्छा कर रहा है यार, गॉड लाइक कॉन्टेंट में भी अच्छा कर रहा है, टीम भी ऑब्वियसली उनके पास बहुत बढ़िया है, बड़े प्लेयर्स हैं, और बस गलतियों पर थोड़ा थोड़ा काम साथ साथ होता रहे, एवरीथिंग इज गुड। प्रोबेबली गॉड लाइक के पास इंडिया का मुझे लगता है सबसे बेस्ट बूट कैंप फैसिलिटी है, बहुत बड़ा बूट कैंप है भाई, मैं अकेला
पूरा बूट कैंप का टूर अगर करने आया तो 20 मिनट 25 मिनट तो कहीं नहीं गए, ये बात में कोई दो राय नहीं है। बहुत बड़ा बूट कैंप है, मैं जा रहा हूँ अभी जिम करने। वर्ल्ड की मिस्टेक बताना उनको, भाई मैं जाता हूँ वहां पे जिम करने, अब मैं रोज वहां जा जाके अगर उनकी गलतियां पिन पॉइंट करूंगा तो एक टाइम के बाद उनको भी लगेगा कि नहीं हो तो आपको पता ही वाला है लाउडे जिम करना। बिल्कुल ऐसे ही बोलेगा। सो मेरे को आई थिंक उतना अधिकार अभी नहीं है अनलेस मैं पार्ट नहीं हूं और का। डू यू थिंक जॉनी नॉट प्लेइंग विल अफेक्ट हिम एंड हिज टीम? यार देखो आप तो जानते ही हो जॉनी जब भी आता है बूमबा मारता ही है। सो मुझे नहीं लगता शायद इतना फर्क पड़ेगा, बट जब भी हम सुनते हैं जॉनी हमेशा ट्रेनिंग एंड ऑल तो करते ही रहता है ना, सो उसका प्रॉब्लम नहीं आना तो मैं चाहिए। आगे हम बात करें तो हमारा नेक्स्ट न्यूज निकल के जो आ रहा है वो आ रहा है टीम वेटरन से, जहाँ पे हम लोगों को टीम वेटरन डिसबैंड होती हुई दिख रही है। एंड इसके लिए रिगार्डिंग जब मेजी को ये बात पता चलती है तब अरे एक मेरे को बात बताओ, ये सैयद जो अभी हैदराबाद हाइड्रास से खेल रहा है वो वेटरन का सैयद ओपी है ना, जो पहले टीम एक्सपार्क में था? तो वेटरन्स की लाइनअप में अभी कौन खेल रहा है अगर सब वेटरन की लाइनअप से इधर उधर हो गए हैं? तो अनाउंसमेंट तो उसकी हुई भी नहीं थी, अनाउंसमेंट को तो वो चार प्लेयर की हुई थी डिसबैंड। अरे ये क्या बात हो गई यार, तो फिर खेला क्यों? इससे अच्छा भाई दूसरी टीम को स्लॉट मिल जाता, ये क्या बात हुई भाई? अगर उस टीम को सच में नहीं खेलना था, चीजें नहीं करनी थी और बाद में जाके ऐसा स्प्लिट, क्या होगा इंडियन स्पोर्ट्स का भाई? इतना अच्छा खेल रहे थे, सबको ऑफर मिल गया। मेजी भाई लव यू टू ब्रो। अरे यार बात पैसे की नहीं होती है, बात हमेशा पैसे की नहीं होती है मित्रों। कभी कभी आप अपने आप को ऊपर रखने के लिए और ताकि फ्यूचर में आपका सीन बेहतर हो पाए उसके लिए आप खेलते हो। इतनी अच्छी लाइनअप थी, इतना अच्छा प्रैक्टिस किया, इतनी अच्छी चीजें हुई और एक्स्ट्रा पैसा मिला तो वो चले गए। शीश भाई पता नहीं यार, ये आइडिया नहीं था मेरे को यार। अब तो मैं चैट का सपोर्ट करता हूँ कि सच में नॉर्डविन या फिर बाकी जगहों पे वेटरन्स को स्लॉट नहीं मिलना चाहिए था। अगर आपको डिसबैंड करके आगे ही जाके खेलना था तो जो कम से कम एक कंप्लीट टीम है, जो एक कंप्लीट ऑर्ग है, जिन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया है और उनके प्लेयर्स रहेंगे ही रहेंगे, भाई उनको स्लॉट देना ज्यादा सही है भाई। कम से कम अब ऑर्गेनाइजेशन जो भी टीओज है उनको समझना चाहिए कि जो नई लाइन ऑफ फॉर्म हुई है कम से कम उनको इनवाइट ना देके जो पहले से ही फॉर्म बैठी हुई है और जिनको सच में प्रैक्टिस की जरूरत है उनको स्लॉट दे दे। ठीक है तुम्हारी टूर्नामेंट तुम्हारी मर्जी, बट एटलीस्ट उनको सैलरी नहीं मिल रहा था, स्पॉन्सर के बिना खेल रहे थे। अरे यार जो भी है जो भी है, ये तो उनको पहले सोचना चाहिए था ना, ये तो वो पहले सोच सकते थे यार। पता नहीं भाई ये तो गलत चीज हुआ है बट खैर। वेटरन के डिसबैंड होने से क्रिगेटोस का क्लेरिफिकेशन देखने को मिलता है और उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या था वो उसने बता दिया है, वो तुम देख सकते हो। सो वीटी के स्पॉन्सर क्या प्लेयर्स अलग हो रहे हैं जस्ट बिकॉज दे आर गेटिंग स्पॉन्सर्ड? मतलब टीम स्पॉन्सर हो सकते थे, बट मैं ऐसा प्लेयर नहीं हूँ, मैं किसी की मतलब कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जाऊँगा तो उसके कॉन्ट्रैक्ट में जाता हूँ तो छोड़नी पड़ेगी। एंड मैं इतना बड़ा हुआ नहीं कि मैं स्पॉन्सर कर दूँ, तो शायद मैं कहीं और से कुछ करूँ ट्राई। सो भाई मजाक नहीं है, हलवा नहीं है, किसी और को साइन करना मजाक नहीं है, हलवा नहीं है। अगले दिन टूर्नामेंट खेलने बैठ जाना, प्लीज डोंट स्पैम। एंड एक दिन का काम नहीं होता भाई। एंड वीटी से ब्रो स्पैम करना, क्यों नहीं खेल रहे, क्यों नहीं खेल रहे, ऑब्वियसली देर मस्ट बी अ रीज़न आप क्यों नहीं खेल रहे। सो ऐसा नहीं है गेम आया एंड कॉम्पे के अंदर घुस गए, अपने नाक कटा ली भाई। लैन भी खेलूंगा तो लाख लोग देखेंगे, मैं अपना नाम नहीं डुबाना चाहता भाई और ज़्यादा कि भाई कॉम्पे पूछने होगा। एटलीस्ट अपने आप को तैयार तो कर लो।